सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो हम बात करने वाले Vivo T4R 5G को अगर फ़ोन यूज करते हो इसमें ऑयलूम प्रॉब्लम, जिसे ऑयलूम कम आ रहा है या ऑयलूम बढ़ाना चाहते हो, उसको बोलते हैं आवाज़ बढ़ाना चाहते हो, कम करना चाहते हो, तो कैसे सेटअप करोगे इस वीडियो में लाइक करूँ बताएंगे। तो फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। यहाँ पर थोड़ा आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर लेना। जब ऊपर स्क्रॉल करते हो साउंड एंड ऑयलूम का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो इस पर आपको क्लिक करना। जब यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। ऊपर थोड़ा यहाँ हम आपको स्क्रॉल करके बताते हैं, ऑडियो ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर वाला ऑप्शन बंद होगा। तो इसको अगर हम ऑन करते हैं तो 150% यहाँ वॉल्यूम बढ़ेगा। अगर ये बंद रहता है तो 100% देखने को मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं हम। इसके बाद जैसे मैं इसको ऑन किया, यहाँ पे 150% वॉल्यूम बढ़ी। इसके बाद अगर ऊपर से स्लाइड यहाँ पे करते हैं, जैसे रिंगटोन का, नोटिफिकेशन का, अलार्म का है, मीडिया वॉल्यूम है, जो भी यहाँ से मीडिया वॉल्यूम बढ़ाना है तो बढ़ा सकते। तो हमारी वीडियो कैसी लगी